बादशाह जमीन पर गिर पड़ा, रोने लगा। ऐ मेरे रब, मैं अंधा था, गुनाहगार था, मैंने जुल्म को कानून समझा, रहम को कमजोरी। तूने मुझे इस गुनाह से बचा लिया, शुक्र है। बुजुर्ग ने कहा, बेटी अब फैसला तेरा है, तू चाहे तो बाप को माफ कर दे या उसे उसके गुनाहों के साथ छोड़ दे। खुशबू की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने कहा, मैं उसे माफ करती हूं क्योंकि मेरा रब बख्शने वाला है। अगर मेरा अल्लाह मुझे कुएं से जिंदा निकाल सकता है तो मैं भी उसे तौबा का मौका देती हूं। बुजुर्ग ने हाथ उठाकर दुआ की, ऐ रब देख तेरी रहमत फिर गालिब आ गई, जहां जुल्म था वहां अब माफी है। आसमान से हल्की बारिश बरसने लगी। बादशाह ने सजदा किया, ऐ अल्लाह शुक्र है कि तूने मुझे इस बड़े गुनाह से बचा लिया। मैं आज से अपनी सारी सल्तनत यतीम बच्चियों के नाम करता हूं ताकि कोई बाप अपनी बेटी को मौत के हवाले न करे। महल में सुकून छा गया। खुशबू ने लॉकेट सीने से लगा लिया और तोता मैना आसमान की तरफ उड़ गए, जैसे कह रहे हों, एक बार फिर अल्लाह ने अपने बंदों पर रहम किया। जुल्म अंधेरा है, मगर जो दिल तौबा से रोशन हो जाए वही बादशाह बनने के काबिल होता है। बादशाह ने लरजते हाथ से खुशबू के सर पर हाथ रखा और टूटती हुई आवाज में बोला, बेटी मैं गुनाहगार हूं, मुझे माफ कर दो। आज अगर अल्लाह के नेक बंदे ना आते तो मैं नाबीना ही रहता। उस बुजुर्ग ने मेरी आंखें खोल दी। चलो बेटी, इसी वक्त तुम्हारी माँ के पास चलते हैं। वो बरसों से तुम्हारे गम में अंदरूने महल के एक कमरे में खुद को बंद किए बैठी है। उसकी आंखें इंतजार में मद्धम पड़ गईं। खुशबू ने आंसू पोंछकर आहिस्ता से कहा, मुझे फौरन उनके पास ले चले। बाबा। दोनों तेज कदमों से उस अंधेरे राहदारी की तरफ बढ़े जहां एक बंद दरवाजे के पीछे खामोशी सो रही थी। दरवाजा खुला तो मल्लिका चादर में लिपटी बैठे तस्बीह के दाने गिन रही थीं। कदमों की आहट पर चौंकी, मगर नजर धुंधला गई। खुशबू ने धीमी सी पुकार लगा दी, अम्मी। ये आवाज सुनते ही मल्लिका की सांस अटक गई। उसने हाथ बढ़ाकर लॉकेट की डोरी छुई जो खुशबू के सीने से लटक रही थी। फिर जैसे बरसों की रात एक पल में सुबह बन गई, वो लपक कर बेटी से लिपट गई। दोनों के रोने की सिसकियां एक दूसरे में घुल गईं। दरवाजे में खड़ा बादशाह झुकता चला गया, आंसू दाढ़ी में गिरते रहे और वो बस इतना कह सका, ऐ रब, आज इस घर में माँ को बेटी मिली है। मुझे तेरी रहमत और इन दोनों की माफी ही सहारा है।